I'm on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. You say he been killing the vibe. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद अंजम और आज आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो लोग सोते हुए ऊंची आवाज़ में खर्राटे लेते हैं उनके लिए क्या नुकसान है और क्या उनको खर्राटे लेने चाहिए कि नहीं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। मेरी इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा और न्यू आने वाले यूज़र मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि आपको हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिल सके। तो दोस्तों, चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, ऊंची आवाज़ में खर्राटे लोगों की खोपड़ी को कमज़ोर करके जानलेवा साबित हो सकते हैं। ये दावा अमेरिका में होने वाली एक तिब्बी तहकीक में सामने आया है। तहकीक के मुताबिक गैर वाज़ेह वजूहात के बायस इंतहाई बुलंद आवाज़ में खर्राटे या दौरान नींद, जिसे अपनोइया भी कहा जाता है, जो कि खोपड़ी को 1 से 23 मिलीमीटर पतला कर देता है। तहकीक के मुताबिक दावा किया जाता है कि खोपड़ी में 1 मिलीमीटर कमी भी जानलेवा मसाइल का बायस बन सकती है और ऐसा दिमागी सियाल लीक होने का ख़तरा बढ़ जाता है जो दिमाग और रीढ़ की हड्डी का तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। और दोस्तों, सियाल के लीक होने पर डिमेंशिया जैसी अलामत सामने आ सकती है, कोमा, फालज और जान भी जा सकती है। अपनोइया के दौरान सांस के कुछ लम्हात ही रुकते हैं, जिसके नतीजे में खर्राटों का मसला पैदा होता है और दुनिया भर में करोड़ों अफराद इसका शिकार होते हैं। और तहकीक के मुताबिक बताया गया है कि इस आर्ज़े के नतीजे में खोपड़ी पतली होने का खदशा बढ़ता है, जबकि दीगर मसाइल भी पैदा हो सकते हैं। तहकीक के मुताबिक आम तौर पर दिमागी सियाल लीक होने का ख़तरा मोटापे के शिकार लोगों और दरमियानी उम्र अफराद में होता है। ताहम इस हवाले से मज़ीद तहकीक की ज़रूरत पर ज़ोर दिया जा रहा है। इस तहकीक के दौरान 114 अफराद का स्कैन किया गया, जिनमें से 56 अफराद खर्राटे लेने के आदी हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर कमेंटिंग लाजमी करें कि बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।